अनामिम के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। आज की वीडियो में मैं आपको जल नेति करना सिखाऊंगा। जल नेति षटकर्म में से एक शोधन क्रिया होती है। जल नेति से हम अपने नोस्ट्रिल की सफाई करते हैं। एक नोस्ट्रिल में पानी डालकर दूसरी नोस्ट्रिल से निकालते हैं, फिर दूसरी में पानी डालकर पहली से निकालते हैं। इससे हमारे नोस्ट्रिल्स की सफाई होती है। म्यूकस अगर कोई जमा हुआ है तो वो साफ़ हो जाता है। साइनस की अगर प्रॉब्लम है तो वो ठीक हो जाती है। नाक में पोलिप्स हैं तो वो भी ठीक हो सकते हैं। सीजनल कोल्ड में भी जब नाक बंद हो जाती है तो जल नेति के द्वारा हम इसको ठीक कर सकते हैं। जल नेति करने के लिए हमें ज़रूरत पड़ती है एक नेति पोट की। ये एक लोटा होता है, प्लास्टिक का भी आता है, मेटल का भी आता है। तो ये लोटा जिसमें ये एक नोज़ल लगी हुई होती है, इस लोटे की हमें रिक्वायरमेंट होती है। इसके बाद हमें ज़रूरत होती है पानी की। पानी जो अच्छी तरह से उबला हुआ हो। आधा लीटर पानी में 1 चम्मच घर में यूज होने वाला नमक डाल लेना चाहिए। अच्छी तरह उबलने के बाद पानी जब गुनगुना रह जाएगा, हमें उस पानी से जल नेति करनी चाहिए। गुनगुने से हल्का सा गर्म हो तो भी चलता है, लेकिन पानी ठंडा आप बिल्कुल भी ना लें। रनिंग वाटर जो टैप वाटर होता है उसको बिल्कुल भी ना लें, क्योंकि तरह तरह के बैक्टीरियाज, वायरस और अशुद्धियाँ उस पानी में होती हैं। इसलिए रनिंग वाटर ना हो, पानी उबला हुआ हो, पानी में 1 चम्मच नमक मिला हुआ हो और पानी ठंडा ना हो। ये नेति पोट में हमने पानी डाल लिया है। जल नेति करने के लिए काकासन में हमें बैठना चाहिए। इस तरह से काकासन। पंजों पे हम बैठेंगे, दोनों हाथ की कोहनियाँ घुटनों पे रखेंगे, लोटे को इस तरह पकड़ेंगे। चेक करेंगे हमारी कौन सी नासिका अभी काम कर रही है। मेरी अभी दाईं नासिका काम कर रही है, तो मैं दाईं नासिका से अपनी जल नेति की शुरुआत करूँगा। मुंह को थोड़ा नीचे करेंगे और इस तरह से टिल्ट कर देंगे। सिंपली नोजल को सेट करेंगे और सेट करने के बाद मुंह को खोल लेंगे। सांस मुंह से ही लेंगे, नाक से सांस लेने की भूल कभी भी ना करें। अब दूसरी नाक से। एक कपड़ा हम हमेशा अपने पास रखेंगे। इसी पोजीशन में रहते हुए अब हम अपनी दोनों नासिकाओं को अच्छे से साफ करेंगे। जल नेति करने के बाद हमें कपालभाति जरूर करनी चाहिए। कपालभाति के 100 स्ट्रोक मस्ट हैं। इस तरह से फिर हमें कपालभाति शुरू करनी चाहिए।
कपालभाति की ये 100 स्ट्रोक लगाने के बाद अगले 50 स्ट्रोक हमें पहले बाई नासिका से फिर दाई नासिका से हमें 50-50 स्ट्रोक लगाने चाहिए। किस तरह से? अब दाई नासिका से अब दोनों नासिकाओं से अल्टरनेटिवली फिर 5 से 10 मिनट के लिए हमें मकर आसन में लेट जाना चाहिए। इस तरह से मकर आसन में हम लेट जाएंगे। जल नेति के बाद ये सभी क्रियाएं बहुत ज़्यादा जरूरी हैं, इसलिए कि हमारी नाक के अंदर ये जरूरी नहीं है कि जल नेति के बाद सारा का सारा जल अब हमारी नासिका से बाहर आ जाए। कुछ ड्रॉपलेट्स अंदर रह जाती हैं जो कि बाद में परेशानियों का सबब बन सकती हैं। तो कोशिश करें कि कपालभाति के द्वारा मकर आसन में 5-10 मिनट लेट कर और अच्छी तरह से अपने नाक से जल छिड़क कर इसको अच्छे से साफ कर लिया जाए। बाकी जितने लाभ और सावधानियां हैं वो मैंने डिस्क्रिप्शन में भी डाल दी हैं, आप उसको जरूर पढ़ें। जल नेति बहुत ज़्यादा उपयोगी होती है, खास करके इस संक्रमण काल में। आपके नाक के अंदर किसी भी तरह का बैक्टीरिया वायरस है वो इस जल नेति के द्वारा बाहर आ जाता है। इसलिए जल नेति को सीखें और इसका अभ्यास रूटीनली जरूर करें। आशा आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। जल नेति का आप भरपूर लाभ उठाएंगे। आने वाली वीडियोज़ में आपसे फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए सादर प्रणाम। आरोग्यवान भवतु।